अब देख ने चाल बनाई खदान की एक नंबर क्या कही एक नंबर चाल बनी। अब पैन कलर के तो चार माल फेंक उठा उतर माल की कमी ना हुई। बहुत माल है पहाड़ में, कंडारी जैसा पहाड़ है होगा जो ऊपर से माटी सटी थी बस नहीं होगा। पत्थर ही पत्थर में लागत कम लगती है इस पहाड़ में, आमदनी ज़्यादा। माल खत्म होगी परसों बुलाते हैं। का तनाव फैक्ट चल रहा है ये ठंडा मत चले तो क्या बाद में बहुत वाली बनना चाहती है वो पतरा पूरी जब तो ना चाहता ही आदमी रीच ने तो बंद कर दिया। आ रहा है पाल चलाओ चलाओ थोड़ी रेस चलाना घुमा लो ऊपर करके ऐसा ऐसा करके घुमा दो थोड़ी वीडियो बन जाए। इसको बोलो कि तू ठेला उठा के फेंक दे मशीन से। मुश्किल आता है लाड़ में अभी देखना वो तो है क्या माल तो मेरा मैं लिया तो था पर वहाँ छूट गया नीचे। नीचे क्या बहुत जगह पैंट बदल दिया सोने वाले कपड़े अलग है ना हमारे वही छूट हाफ पैंट में रह 2 मिनट। जयराम जी बैठो अपन वहीं बैठते हैं कहीं छाया में यहाँ अपन को थोड़ी कोई दिक्कत ना है लेकिन अपन माल तो अपना था है नहीं माल यार सही में मंगवा है कि दूसरे आदमी से मिश्रा जी से। मिश्रा जी क्या मालूम कब यहाँ है जब तक आए लाएंगे यही तो नहीं पता है यार। बिड़ी तो है तुम्हारे पास ना बढ़िया भाई साहब माचस है अपने पास। माचस तो हमारे पास थी बस और कुछ नहीं हाल बिड़ी कोई नहीं पीता है नहीं यार जी आ भैया पीछे नहीं पीते हैं ये भाई साहब बीड़ी तो पीते हैं सब पीते हैं लेकिन बीड़ी है नहीं मालूम इनके अच्छा होता है यार। तो कैसे बनेगा फिर काम बीड़ी नहीं है माल तो एक चिलम का था थोड़ी बहुत तो लिए थे लेकिन बीड़ी नहीं बीड़ी माल तो हम लिए थोड़ा है एक चिलम का मतलब एक दाग घर याद होगा। आप वहाँ पे चलो आप कहाँ नीचे वहाँ रखी बीड़ी वहाँ पत्थर के पास में। हाँ तो पत्थर का पत्थर वो वहाँ रखी बीड़ी हाँ भाई साहब भाई कांड बांट ना पड़ो लोग